विलुप्त होना सबसे बुरी चीज है। आज से 70 मिलियन वर्ष पहले हमें एक शूद्र ग्रह ने नष्ट कर दिया। खैर, हमारे पास विलुप्त होने का एक जायज कारण था, लेकिन आप इंसान तो खुद ही विलुप्ति की कगार पर हो। तुम्हारे पास क्या एक्सक्यूज है? हर साल गवर्नमेंट करोड़ों रुपए फॉसिल फ्यूल के सब्सिडीज पर खर्च कर देती है। यानी आप फॉसिल फ्यूल के नाम पर ऐसे ही और करोड़ों एस्ट्रॉइड को निर्मित कर रहे हो जो आप सभी के लिए जहर समान है। सोचिए, इन्हीं पैसों से हम न जाने कितने लोगों की मदद कर सकते हैं जो भूख और गरीबी से जूझ रहे हैं। तुम इंसानों के पास अभी भी बदलाव लाने का बड़ा मौका है। आप सभी को मेरा सलाह है, इससे पहले कि काफी देर हो जाए और ह्यूमन स्पीशीज भी खत्म हो जाए, बहाने बनाना बंद करो और बदलाव लाना शुरू करो, नहीं तो तुम्हारी आधुनिकता ही तुम्हें खत्म कर देगी।